ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਸਨੂੰ ਬਰਾਬਰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਰਿਹਾ। ਉਹਦਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਇਹ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇਸ ਕਹਾਣੀ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਕਹਾਣੀ ਹੈ। ਜਦ ਤੱਕ ਉਸਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝੋਗੇ ਤੇ ਕਹਾਣੀ ਵੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ, ਹੈ ਨਾ। ਇੱਕ ਆਰਟਿਸਟ ਜੋ ਡਰਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਕਿਉਂ ਡਰਾ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਵਾਲੀ ਇਹ ਵਾਲੀ ਹੀ ਕਿਉਂ ਡਰਾ ਕੀਤੀ। ਵਸੰਤਰ ਜਾਤਕ ਫਰਜ ਕਰੋ ਇੱਕ ਕਹਾਣੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਸੰਤਰ ਜਾਤਕ ਦੱਸ ਦਿਆਂ, ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਆਰਟਿਸਟ ਹੈ ਉਸਨੇ ਵਸੰਤਰ ਜਾਤਕ ਨੂੰ ਹੀ ਕਿਉਂ ਲਿਆ। 547 ਕਹਾਣੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਜਾਤਕ ਅੱਠ ਕਥਾਵਾਂ 'ਚ, ਉਸ 'ਚ ਸਿਲੈਕਟਡ ਪੀਸਿਸ ਹੀ ਅਜੰਤਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕਿੰਨੀਆਂ ਹਨ, ਕਿੰਨੀਆਂ ਨੇ ਮੈਡਮ, 15-16 ਹੋਣਗੀਆਂ, 15 ਹੀ ਉਸਨੇ ਕਿਉਂ ਸਿਲੈਕਟ ਕੀਤੀਆਂ, ਬਾਕੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਹੈ ਨਾ। ਹੋਰ ਕਿਸ ਨੇ ਕੀਤੀਆਂ, ਉਹਦਾ ਕੇਵ ਹੈਗਾ, ਕੋਈ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਵੀ ਉੱਥੇ ਬੰਦੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਜਾ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ। ਜਾਂ ਮੈਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਇਸਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਵੀ ਉਹ ਕਿਸੇ ਰਾਜਾ ਨੇ ਸਪੋਂਸਰ ਕੀਤਾ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਆਰਟਿਸਟ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕੇਸ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਬਣਾ ਦਿਓ, ਕਿ ਇਹ ਮਤਲਬ ਆਪਣੀ ਇੰਸਪੀਰੇਸ਼ਨ ਸੀਗੀ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਆਰਟਿਸਟ ਨੇ ਉਹਦਾ ਸੈਲਫ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਸੀਗਾ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਕੇਵ ਸਵਿੱਚ ਬਣਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿਆਂ। ਵਟ ਵਾਜ਼ ਦਾ ਰੀਜ਼ਨ, ਹੈ ਨਾ। ਇਸ ਬਾਰੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਗਹਿਰਾਈ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਇਹ ਕਹਾਣੀ ਦੱਸਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ। ਕਹਾਣੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਚੁਣੀ ਗਈ ਹੈ 547 ਵਿੱਚੋਂ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਕਿ ਭਗਵਾਨ ਬੁੱਧ ਦਾ ਪੂਰਵ ਜਨਮ, ਪੂਰਵ ਜਨਮ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਪ੍ਰੀਵੀਅਸ ਬਰਥ, ਇਹ ਮੰਨ ਕੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਕਿ ਭਗਵਾਨ ਬੁੱਧ ਦਾ ਪ੍ਰੀਵੀਅਸ ਬਰਥ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਵਸੰਤਰ ਨਾਂ ਦਾ ਸੀਗਾ, ਹੈ ਨਾ। ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਹੋਇਆ ਉਸਦਾ ਨਾਂ ਵਸੰਤਰ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੀਵੀਅਸ ਬਰਥ ਸੀਗਾ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੋਰ ਸਿਵੀ ਜਾਤਕ ਹੈ ਜਾਂ ਸਾਮ ਜਾਤਕ ਹੈ, ਹੈ ਨਾ। ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਇਨਸਾਨ ਹੋਏ ਪਹਿਲੇ ਜਨਮ 'ਚ ਜਿਸਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੇਂਟਿੰਗ ਬਣਾਈ। ਪੂਰੀ ਪੇਂਟਿੰਗ ਵਿੱਚ ਪੂਰੀ ਕਹਾਣੀ ਆ ਜਾਊਗੀ। ਪੂਰੀ ਕਹਾਣੀ ਡਿਪਿਕਟ ਕਰਨਾ ਕੋਈ ਆਸਾਨ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਹੈ ਨਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਨੈਚੁਰਲੀ ਤੁਸੀਂ ਆਰਟਿਸਟ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਹੀ ਫੋਕਸ ਕਰੋਗੇ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਮੋਸਟ ਪ੍ਰੋਮੀਨੈਂਟ ਹੋਏਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਸਮਝੋ ਦਾ ਕ੍ਰਕਸ ਹੈਗਾ, ਉਸਨੂੰ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਪੇਂਟ ਕਰੋਗੇ। ਕੱਲ ਵਾਲੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੀ ਗੱਲ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਚਾਹ ਸੀ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕਰਾਂ ਉਸਦੇ ਰਾਹੀਂ ਵੀ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਆਰਟਿਸਟ ਹੈਗੇ, ਜਿਹੜਾ ਮਾਡਰਨ 2019 ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਪੇਂਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈਗਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਪੋਰਟਰੇਟ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਦਾਸੀਆਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਫੋਕਸ ਹੈਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਗਲੋਬਲ ਮੈਸੇਜ ਹੈਗਾ ਉਸ 'ਤੇ ਫੋਕਸ ਹੈਗਾ। ਯਾਨੀ ਆਰਟਿਸਟ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇੰਸਪੀਰੇਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਉਹ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਪਕਸ਼ ਤੋਂ, ਜਿਹੜਾ 1675 'ਚ ਬਣਿਆ ਸੀਗਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਚੇਂਜ ਕਰ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਇਸ ਇਹ ਕਥਾਵਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਣੀਆਂ ਜਾਂ ਜਾਤਕ ਕਥਾ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਪੇਂਟਿੰਗਸ ਪਹਿਲਾਂ ਬਣੀ ਜਾਂ ਜਾਤਕ ਕਥਾ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀਗੀ, ਜਾਂ ਇਹ ਕਥਾ ਕਿਸ ਰੂਪ 'ਚ ਸੀਗੀ, ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਬੜਾ ਗਹਿਰਾਈ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਪਏਗਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ, ਜੋ ਜਾਤਕ ਕਥਾ 'ਤੇ ਮੈਂ ਰਿਸਰਚ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਉਦੋਂ ਕਈ ਵਿਦਵਾਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਕਥਾਵਾਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਦੇ ਵਰ ਆਲਰੇਡੀ ਇਨ ਪਬਲਿਕ, ਹੈ ਨਾ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਪਤਾ ਸੀਗਾ, ਹੋਰ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਉਹ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਸੀਗੇ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਜਾਤਕ ਕਥਾ ਲਿਖੀ ਗਈ ਤਾਂ ਉਸ ਕਹਾਣੀ ਨੂੰ ਉਠਾ ਲਿਆ ਗਿਆ ਔਰ ਲਿਟਰੇਚਰ 'ਚ ਆ ਗਈ। ਹੁਣ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਲਿਟਰੇਚਰ ਵਿੱਚ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਪਹਿਲਾਂ ਆਈ ਹੈ ਜਾਂ ਪੇਂਟਿੰਗ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾਂ ਗਈ ਹੈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲ ਉਠਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਹੈ ਨਾ। ਔਰ ਬੜੇ ਲੋਜੀਕਲ ਸਵਾਲ ਵੀ ਹੈ ਮੈਡਮ, ਜਿਸ ਦਾ ਆਂਸਰ ਮੈਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਹੁਣ ਮਿਲੇਗਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਸੱਜਣ ਮਹਾਰਾਸ਼ਟਰ ਦੇ ਹੈਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇਹ ਸਭ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਹੈਗੇ। ਨੈਵਰਥਲੈਸ, ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਹਾਣੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਵਸੰਤਰ ਜਾਤਕ ਦਾ, ਇਹ ਮੈਂ ਕਹਾਣੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਵਾਂਗਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇਹਦਾ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਬਣਾਏਗੀ। ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਬਣਾਉਣਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈਗਾ ਕਿ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਣ 'ਚ, ਆਈਡੀਆ ਲੈਣ 'ਚ ਆਸਾਨੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਭਗਵਾਨ ਬੁੱਧ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਕੋਈ
ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट कोई डॉक्यूमेंट्री तो बनी नहीं होगी दस दिता जाए कि इस तरह का एक कल्पना भी हो सकती है ना, और एक मिथक मिथक दे रूप से भी ये चीज हो सकती है। जहां तक कथाओं के आधार से हो जो कथा कहानियां मिलती ने वो एक उस विच हिरण है रूलू जावक फॉर एग्जाम्पल, उसनू भी दस्या गया कि वो बोधिसत्व है यानी भगवान बुद्ध का पहला एक जन्म वो हिरण के रूप से सीगा रूलू जातक। एक है महाकपि जातक, महाकपि जातक से कपि समझते ना कि होता है कपि, कपि मतलब बंदर है ना, एक जन्म उन्होंने बंदर के रूप से दिखाया गया महाकपि जातक से। हुण ये चीजा इस तरह दियां हैगियां, मैं आवांगा कहानी ते एक एक करके कहानी ते आवांगा। मैं इस नूं क्यों कह रहा कि पहला बसंतर जातक से गल की साम जा उस इंसान है पूर्व जन्म इंसान का, एक इस जन्म च जेड़े ऐदा दी कहानियां हैगियां जिस च किसका है रूप जानवर का है ना, ते ओ भी पूर्व जन्म की कहानी मान के जड़ा आर्टिस्ट है उसने उस हिसाब नाल डिपिक्ट किया होगा। जो समस्या कही गई ना जातक कथावां से वो समस्या इस तरीके की है कि अच्छा जो पूर्व जन्म अगर जो मनाया जाए तो पूर्व जन्म भगवान का बुद्ध का इंसान के रूप में भी है और जानवर के रूप में भी है, दोनों पोजीशंस पे इतना जिस तरह चिदंग जातक मैंने देख रहा है हाथी का जगह देख रहा है इसके ऊपर एक कहानी है चिदंग जातक, उस दिन हाथी बन के पैदा हुए एग्री। सो तीन तरह के जानवर असं देख रहे हैं जो आर्टिस्ट ने बनाए होंगे, एक हाथी का हो गया सोने का हिरण हो गया और एक कपी हो गया बंदर का हो गया, जिहड़ा थोड़ा इंसान के रूप च हैगा वो सांग हैगा चंपे हैगा ते थोड़ा वसंतर है ठीक है। उन समस्या जिहड़ी सब तो वड्डी आंदी हैगी वो ये है कि महाकपि जातक के नाम से चार स्टोरीज ये छे कलेक्शंस ने 547 विच चार ऐसा दी कहानियां हैगी जिस बंदर के रूप च उनका जन्म लिखा है, उनके वाली दिखाई गई है पेंटिंग किस पर बनाई गई है ये पेंटिंग देख के ही पता लगेगा स्टोरी नाल मैच करा है। सिमिलरली जरा हिरण है हिरण के ऊपर सात कहानियां होंगी सेवन स्टोरीज और वो तो ये देख के इस नाल मैच कराना पड़ेगा भी कि स्टोरी है। मैं इस करके चाहता सी कि अगर पेंटिंग दिख जाए जिस अपने सामने दिख रही है इसे दंग जाता है जिस चलाती थे मैं इतों दिए शुरू कर देता तो स्टार्ट करता है इस कहानी के ऊपर। इस कहानी का जरा बैकग्राउंड ज्यादा कटकथा से दिता गया है वो इस तरीके नाल है कि हिमालय प्रदेश में बहुत रमणीक स्थान है जिथे हाथी रहता से, इस हाथी जड़ा है आकार प्रकार भी दिता गया है मेजरमेंट्स भी कहानी से दिते हुए हैं, सफेद रंग का हाथी है और उसका जड़ा टस्क है टस्क है वो जड़े दांत जगे वो उस जो छह रंगों की लाइट निकलती है इतना कलरफुल है। और ये भगवान बुद्ध का अगर समझा जाए कि अवतार है चाहे इसको ग्लोरीफिकेशन कहो कि छह रंग का जरा दिखाया गया है और सूरत रंग का इसको, लेकिन लोग कई बार जोड़ते हैं कि ये जो भगवान बुद्ध का जन्म होने वाला से उस तो उन्होंने माता जी ने यह सुपने आया से है ना, ये तुसी कहानी पढ़ी होनी भी हाथी उन्होंने सुपने आता है उसका। फिर जरा विद्वान है राजा सुदोधन के दरबार से उन्होंने ये कटिया भी थोड़े घर जरा संतान आने वाली है वो बहुत ही
तेजस्वी संतान होएगी, बहुत बड़ा महापुरुष होएगा। ये उसने भविष्यवाणी उन्होंने की स्वप्न लिया था। खैर हम इस कहानी में मैं उधर नहीं रह जा रहा, इस रूप से दिखाते हैं जहां तक कथा से कि इस दिया दो दो रानियां आएगी, हाथी दिया दो रानियां आएगी। बड़ी का नाम है महासुभद्रा, छोटी का नाम है चुल्ल सुभद्रा। और बड़ी जड़ी है कि वो ज्यादा फेवरेट दिखाने जाएगी भी। इस हाथी का नाम छिदंत है, छिदंत से ज्यादा फेवरेट है कि बड़ी वाली रानी। और छोटी वाले के मन च जेलसी हो गई, दो कांड इस तरह दिते है कि दो इवेंट जड़ा छिदंत है वो उस जगह वो दिखाया गया है कि वो किस तरह फेवरेटिज्म कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल वो साल वंश जाता है, साल दरख्त होता है, तुसी आर्टिस्ट उस दे फुल वगैरह भी तुसी ड्रॉ कर सकोगे। इस कोई इस तरह के फुल वगैरह तो नहीं दिख रहा, लेकिन इस जो सीन जो दिख रहा है मैं वो लग रहा है कि उसका जो हाथी का दंद जो है वो कट रहा है या इस तरह का कोई सिचुएशन। देखो जरा तुसी आर्टिस्टिक एंगल ला, उस दंद दो बंदे जो दिखाए गए वो की कर रहे हैं। कुछ पता लगता है कुछ रोशनी मिल रही है मेरी, मैं लगता है ये लास्ट सीन जड़ा है कहानी का जो लास्ट सीन है उसमें पेंट किया गया, जिससे ये समुद्र नाम का एक शिकारी है जिसनों डिपिक्ट किया गया है। ठीक है, छिदंत के नाम। खैर मैं हूं तो कहानी सुनाना बाकी कि जड़ी छोटी वाली कहानी रानी है उस मन से ये आ जाता है कि ये मतलब छिदंत फेवर करता है वड्डी रानी। उस दो इवेंट्स का जिक्र है जिससे ये नतीजा कढ़ती है कि इस तरह फेवर कर रहेगा। और उसके मन च यह आता है कि मैं इसका बदला लवांगी, है ना। ये सोचती है कि ये वाला मैं अपना शरीर छोड़ के नेक्स्ट जरा मेरा जन्म है ओ मद्र राजा दे कर मैं पैदा होगा, इस तरह का संकल्प करके वो दान कर दी है। ठीक है, फिर उसका जन्म होता है मद्र राजा, और उस दा नाम ही सुभद्रा ही होता है। सुभद्रा जो तो वड्डी बनती है उसका ब्याह जड़ा है वो वाराणसी दे राजा दे नाल, वाराणसी दे राजा उसका ब्याह हो जाता है। और वो अपने हस्बैंड को कहती है एक बार, क्योंकि वो मन चो वैर जरा है वो पल रहा है कि मैं छिदंत को इस चीज का सबक सिखाना है इस हाथी में। वो राजा को कहती है कि एक इस तरह का सफेद हाथी है ना, जिसके इन्ने खूबसूरत दंद है, मैं तो वो दंद चाहिए है ना। वो जिद करती है और वो राजा कहना है कि अगर इस तरह का है किधरे तो तू दस भी कितने है, अस बंदे भेज देने लै आएंगे कट के। ये फिर की करती है अपने राजा को कहती है कि तुझे सारे शिकारियों को बुलाओ, मैं एड्रेस दिया कि मैं कितने जाना है। उस जो समुद्र नाम का एक शिकारी सीगा उसका सिलेक्शन करती है, सिलेक्शन करके उसको पूरा खर्चा पानी दे के और वो एड्रेस दे के फलाने फलाने जगह पे वो पूरा नेचर का पूरा डिटेल्स भी देते हैं कि किस तरह को पहुंचना है, केड़ी केड़ी तेन प्रिकॉशन लेनी पड़ेगी छिदंत को जाने वास्ते। ये सब मैंने पूरा, क्योंकि उसका सारा भेद पता सीगा उन्हें सब दसता। समुद्र जाके की करता है कि जिस तरह हाथी को पसंद है टोआ जहा पट के, है ना, जिस रात वो जाता है छिदंत उस रात वो टोआ बना देता है और तीर धनुष लैके वो छुप जाता है। उस तो बाद उसका शिकार करता है, यानी उसको तीर नाल मार देता है, घायल हो जाता है। अच्छा, वो छिदंत सोचता है कि भाई इस इलाके में तो किसी का आना ही पॉसिबल नहीं है, और इधर से थोड़ा किस तरह एक बंदा आया होगा। उसको पहला क्वेश्चन तो यह है, और दूसरा उसके मन च यह है कि मैं आज तक तो किसी का कोई नुकसान किया नहीं है,
भी मेरे मेरे नाल किस तरह व्यवहार करेगा। इस करके उसनू वो पूछता है जो किनारे शिकारी छुपया होता है भी गुस्से जा रही कहते गुस्सा तो मेरा खत्म है तू बुला बुला के कहता है कि भाई तू मतलब ये मेरे नाल किस चीज का व्यवहार कर लिया है। और उस शक्ति जी सिद्धांत की बहुत है चाहे तो इमीडिएटली खत्म कर सकता है इन उस पावर है। लेकिन वो सुमुत्र जरा है वो मोंक की जी ड्रेस होती है ना जी भगवान बुद्ध की ड्रेस थी वो वाली ड्रेस उन्हें पाई हुई थी। ठीक है इस करके उस ड्रेस का वो हाथी सम्मान कर रहा है और उस मारना नहीं उस कहना है भी तू मतलब तेन किसने भेजा है फिर तो पूरी स्टोरी दस दिता है कि इस तरह सुभद्रा ने मैं भेजा है तो वो कहता है कि मैं किस वास्ते भेजा है कहना भी कि मैं थोड़े जो दंद ने वो चाहिए ने ये छे रंग के जो दंद थोड़े है तो वो कहता है कि इस तरह के दंद तो मेरे पुरखिया के भी कई पे है इतने जंगल च और ये दंदा की कमी है नहीं सुभद्रा को अच्छी तरह पता है ना। लेकिन सुभद्रा जी है वो अपना वैर करना चाहती है तो कोई प्रॉब्लम नहीं तू ये अपना मतलब तू मेरे कट के ले जा। उन दिखाया है कि वो हाथी इन्ना बड़ा है कि शिकारी उस तक पहुंच नहीं सकता फिर वो आप बैठ जाता है बैठ के कहना है कि तू इन आरी नाल कट। अच्छा वो इन्ने बड़े है उस मुंह के अंदर आरी जाती नहीं हैगी उस जगह दिखाया है कि छिदंत ने खुद उसने हेल्प की थी आरी अपना बुल कट के और आरी उसकी एंटर करके उसने कट के दे देते है ना और उसने तरीका भी दसा भी हूं तू कितनी जल्दी इतों की जा सकता है ना क्योंकि उसने आने में 7 साल 7 महीने 7 दिन लगे से। दिस स्टोरी तो इस तरह है कि सुणोत्तर पहुंचने से उस जगह से 7 साल 7 महीने 7 दिन लगे से लेकिन छिदंत ने उसको इस तरह की टेक्निक दसी कि वो 7 दिन के अंदर अंदर तू बनारस पहुंच जाएगा राजा को सुभद्रा जाके दे दे और कह दे कि छिदंत मर गया है ना। ये कहानी ये थोड़े सामने है इस पेंडिंग तुसी ये कहानी सिर्फ मैनू तो इन्नी चीज दिखाई दे रही है वो दो बंदे जो शिकारी वाले ड्रेस से है ना और छिदंत कुछ गलबात चल रही है और जड़ा ड्रेस वाली भी ड्रेस भी नहीं उसने वो पाई हुई है। ठीक है डिफरेंस कहानी का और इस कहानी का किन्ना है ये तो गहराई में जाके ही पता करना पड़ेगा है ना। इस तरह जो स्क्वायर बने हुए हैं हाथी के बॉडी वो किस तरह का सिंबल है वो भी मैं नहीं पता है ना। अच्छा ये तो शिकारी के तो लग रहे हैं ना दो बंदे शिकारी के लग रहे हैं तो इस स्टोरी को इस तरह तुम समझ सकते हो कि वैर को वैर नाल खत्म नहीं किया जा सकता है।